हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दिस इज प्रतीक हियर। तो हम लोग पहुंच गए थे नॉर्थ ईस्ट, और जब भी आप कोई बड़ी राइड प्लान करते हो तो आपके दो स्टार्ट पॉइंट होते हैं। एक स्टार्ट पॉइंट जो हमारे लिए था लखनऊ, जहां से हमने राइड एक्चुअली स्टार्ट की थी, और दूसरा है गुवाहाटी। जहां से हम लोग नॉर्थ ईस्ट का सफर शुरू करेंगे। The Northeast series is on, and if you haven't subscribed yet, please hit that subscribe button. तो अब यहाँ से मेघालय, असम, अरुणाचल ये सब कुछ एक्सप्लोर करना है, तो लेट मी गिव यू अ ब्रीफ आइडिया अबाउट द आइटिनरी एंड प्लान फॉर नॉर्थ ईस्ट। तो ये है गुवाहाटी की लोकेशन, एंड इफ यू सी त्रिपुरा, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड थोड़ा एक्सट्रीमली लोकेटेड है, बट मेघालय एंड अरुणाचल आर द नेबरिंग स्टेट्स ऑफ असम। तो गुवाहाटी से हमारा प्लान था मेघालय में शिलोंग, चेरापूंजी, डाउकी घूमने का, और बाकी की आइटनरी डिटेल्स आने वाले व्लॉग्स में। फिलहाल इट वाज टाइम टू लीव गिबॉन बैकपैकर्स हॉस्टल इन गुवाहाटी, से गुड बाय टू फ्यू ऑफ आवर फ्रेंड्स, पैक आवर बैग्स एंड लीव फॉर शिलोंग, आवर फर्स्ट डेस्टिनेशन इन मेघालय। 22 किलोमीटर हम लोग आ चुके हैं गुवाहाटी से बाहर, और यहाँ से अभी 2 किलोमीटर में लग जाएगा मेघालय बॉर्डर। तो गुवाहाटी टू शिलोंग ऑलमोस्ट 98 किलोमीटर है। यहाँ से अभी रह गया है 75 और। तो टोल प्लाजा के बाद हम लोग मेघालय में एंटर कर गए। यहाँ पर बॉर्डर था, बॉर्डर पर कोविड-19 का सर्टिफिकेट चेक हो रहा है, और अगर आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है तो वो यहाँ पर बॉर्डर पर ही तुरंत के तुरंत टेस्टिंग भी कर रहे हैं। और व्यूअर लकी हमको रोका नहीं, क्योंकि काफ़ी लोगों ने बोला था कि बाइकर्स को नहीं रोक रहे उतना ज़्यादा, पर इट ऑल डिपेंड्स। अगर उनको फ्री टाइम है उनके पास तो रोक लेंगे। तो फिलहाल सुबह निकल लिए हम लोग, और यहाँ से आ गए हम लोग मेघालय। Calling you just have to see the fundamentals of our life tonight. 'Cause I've been looking at a photograph of you, and I've been thinking about all the ways you move. This isolation got me feeling like a moon, my love. Yeah, when I wake up I feel empty, not beside you. My whole life been searching just to find you. This quarantine, it hasn't got the right to keep us apart. शिलोंग 32 किलोमीटर। गुवाहाटी शिलोंग रास्ता बहुत ही ज़बरदस्त था। 77 किलोमीटर, ऑलमोस्ट 1 घंटे 10 मिनट टाइप में आ गए हम लोग। शिलोंग यहाँ से प्रॉपर शिलोंग यहाँ से करीब 19 किलोमीटर और रह गया है, राइट। यही सेट ना, हाँ, इंडियन वाटर स्पोर्ट्स कंपनी मेंबर है। तो शिलोंग से 15 किलोमीटर्स पहले रास्ते में ही आती है उमियम लेक, विच यूजुअली ओपन्स एट 9 AM, पर हम वहाँ अराउंड 8:30 ही पहुँच गए थे। तो जहाँ तक बाइक जा रही है कोई रोक नहीं रहा, वहाँ चलते हैं। जल्दी पहुँच गए थे, जल्दी निकलना था और जल्दी से घूमना था। हमारे और उमियम लेक के बीच में थे ये गार्ड भैया। टाइम नहीं हुआ है, इसका टाइम 9 बजे है। 9 बजे होगा? ओहो, किस लिए? गेट खुला हुआ है, रास्ता आ रहा है। अरे हमको आगे निकलना, रिक्वेस्ट कर रहे हैं सर। और ऐसी सिचुएशन में इंडिया में 2 ही चीज़ें काम आती हैं। अरे फर्स्ट इज रिक्वेस्ट एंड सेकंड छोड़ो, नॉर्थ ईस्ट पीपल आर ऑसम, एंड थोड़ी रिक्वेस्ट से ही हमारा काम चल गया। पार्किंग आगे कर रहे हैं, और जाके घूमना कहाँ से है? अच्छा, तो ये पार्किंग है, यहाँ से जाना है। तो ये एक्चुअली 9 बजे ओपन होता है, पर हम 8:30 पर यहाँ पर पहुँच गए। Take me
away from home. Show me all the places I've never known, and we'll chase the night, race all of these broken dreams in flight, and we'll fly. ओ भाई साहब, क्या आदमी था ये? नौ 20 हो रहा है। 95 किलोमीटर चला के हम लोग पहुंच चुके हैं शिलोंग। शिलोंग बहुत ओवर क्राउडेड है, ये बात हमें काफी लोगों ने बोली थी, पर जाम इतना ज्यादा मिलेगा ये एक्सपेक्टेड नहीं था। शिलोंग सिटी से तो फिर भी हम हाफ एन आवर में बाहर आ गए, पर उसके बाद तो हाल और भी बुरा था। वो कितना लंबा जाम लगा हुआ है। डेढ़ 2 किलोमीटर का जाम तो हो गया यार। चले ही जा रहा है राइट साइड में तो। शिट, एक्चुअली बहुत बुरा हाल है शिलोंग में। आरी पे बैलेंस ऑलरेडी हिला रहता है ना, तो कोई दिक्कत नहीं होती है। लोग किधर भी सामान टांग लो। खड़े हुए हैं लोग, खड़े हुए हैं। और ये तो पूरा यहाँ से शिलोंग तक जाम ही जाम था यार। मतलब इन लोग के लिए तो है ही पूरा शिलोंग तक। और शिलोंग से हम अब आ गए हैं करीब 5 किलोमीटर। जिस कैओस से दूर भागने के लिए हम पहाड़ों में जाते हैं, उसी कैओस में फिर से रहने का कोई फायदा नहीं। तो यूजुअली हम स्टेज थोड़ा पीसफुल प्लेसेस पर ही बुक करते हैं, मोस्टली आउटस्कर्ट्स में। सो वी डिसाइडेड टू स्टे 15 किलोमीटर्स अहेड ऑफ शिलोंग इन मिलियम विलेज। मिलियम में 6 किलोमीटर्स। अभी एक साइन बोर्ड पड़ा था, मिलियम में ही हमारा होम स्टे है। ओ, लगता सुंदर है यार। देख क्या मस्त लग रहे हैं पेड़। थैंक्स टू इंस्टाग्राम एंड यूट्यूब, शिलोंग की एक अलग सी इमेज बनी हुई थी मेरे दिमाग में। मैंने सोचा था कि शिलोंग, या यूं कहूँ कि मेघालय, इज ऑलवेज लश ग्रीन एंड बादल हमेशा हमारे बहुत करीब होते हैं, पर हर जगह ऑब्वियसली हमेशा एक जैसी नहीं रहती। ये मौसम कुछ और था। दिस वॉज मिलियम विलेज ऑन शिलोंग चेरापुंजी हाईवे एंड वी वर स्टेइंग एट सिल्वर ब्रूक शिलोंग। सो वी आर एट सिल्वर ब्रूक शिलोंग, और यहाँ पर बाहर जो कंस्ट्रक्शन साइट है वहाँ पर कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग सा चल रहा है। सो लेट्स गो आउट एंड चेक इट। I think the whole world addicted to the drama, only attracted to the Hey, nice, eh? drama. Overseas, here we're trying to stop terrorism, but we still got terrorists here living in the USA, the big CIA, the Bloods and the Crips and the KKK. But if you only have love for your own race, then you only leave space to discriminate. And to discriminate, only to generate hate. And when you hate, then you're bound to get irate. Yeah, the badness which you demonstrate. And that's exactly how anger works and operate. Man, you gotta have love, just set it straight. Take control of your mind and meditate. Let your soul gravitate to the love, y'all. Whoa, wow, whoa. Best brothers that are two distant strangers. And that how it's supposed to be. I can never take a brother close to me. I let it go back to the place kid, things change.
I see no changes, all I see is racist faces. Misplaced hate make disgrace and races we under. I wonder what it's take to make this one better place. Let's erase the waste. They say the evil out of people, they be acting right. Cause both black and white are smoking crack tonight. And the only time kills when we kill each other. This kill to be real, time to heal each other. Although seems heaven set, we ain't ready. See a black president. It ain't secret to conceal the fact the penitentiary's packed and it's filled with blacks. But some things will never change. Try to show another way, but stay in the dope game. Now tell me what so much to do. Being real don't appeal to the blood in you. You gotta operate the easy way. I made a G today, but you made on a sleazy way. Selling crack to the kids, I gotta get paid. Well, hey, but that's the way it is. Nice. Thank you. That was awesome. Super awesome. You'll be a star, man. You'll be a star. Please don't forget us. I'll lose one laborer, but he'll become a star. Talent knows no boundaries and this performance literally gave us goosebumps. Next time जब हम लोग वापस आएंगे तो ये लेबर यहाँ कंस्ट्रक्शन साइट पे तो हमें पक्का नहीं मिलने वाला है. Let's make him famous यार. बहुत ही अमेजिंग टैलेंट है बंदे का. तो if you guys enjoyed this video too, then please do share it with as many people as you can. Let's make him famous. एंड कल हम लोग यहाँ से जा रहे हैं एक सीक्रेट लोकेशन पे जहाँ पे जुबिन नौटियाल के एक सॉन्ग की शूटिंग हुई है. एंड आई कैन अश्योर यू कि उस जगह का व्लॉग यूट्यूब पे आज तक आप लोगों ने नहीं देखा होगा. सो स्टे ट्यून्ड. आई विल सी यू इन माय नेक्स्ट व्लॉग. टिल देन द रोड अहेड इज लॉन्ग एंड दैट्स वेयर यू बिलोंग. कीप राइडिंग. बाय बाय. लव यू ऑल. डोंट फॉरगेट टू हिट दैट सब्सक्राइब बटन.